हाय गाइस, मैं सिर्फ दिव्यांशु और मैं पिछले 2 साल से जिम कर रहा हूँ और पिछले 1 साल से कंटेंट बना रहा हूँ। लेकिन ना ही मेरी बॉडी बन पाई है और ना ही मेरा एक भी वीडियो ग्रो किया है, क्योंकि मैंने बहुत सी गलतियाँ की हैं जिसकी वजह से मेरी बॉडी नहीं बन पाई है। लेकिन अब मुझे मज़ा आने लग गया है वर्कआउट करने में, बॉडी बनाने में, कंटेंट क्रिएशन करने में। अब मैंने वीडियो बनाना फिर से स्टार्ट कर दिया है। अब से मैं वो सारी चीज़ें, सारे अपडेट्स तुम्हें दूंगा। मैंने जो जो गलतियाँ की हैं, मैंने जिस तरीके की गलतियाँ की हैं जिस वजह से मेरा कंटेंट ग्रो नहीं हुआ है या फिर जिस वजह से मेरी बॉडी नहीं बनी है, ताकि तुम भी इन गलतियों को ना करो और सही तरीके से ग्रो कर सको।